अस्सलाम वालेकुम नबी में आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी साइट पे एक मेजर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी थी पाइलवेट की और वेरी सेटिस्फाइड वेरी हैप्पी टू सी इट डेवलपमेंट। हम लोगों ने अपने कस्टमर्स से और अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ जो कमिटमेंट की थी काम स्टार्ट करने की अल्हम्दुलिल्लाह उस पर द स्केड्यूल और इंशाल्लाह ताला हमने जो कमिटमेंट की है टाइम के साथ उसको हम टाइम से पहले डिलीवर करेंगे। एंड इंशाल्लाह आपका इसी तरह आपका ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस रहा तो इंशाल्लाह ताला टाइम से पहले आपका ड्रीम मार्केट आपको हैंड ओवर कर दिया जाए।